हेलो दोस्तों, आपके लिए आज एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आप घर पे एक छोटा सा मुर्गी फार्म किस तरह बना सकते हैं। एक न्यू आइडिया। आपको कोई ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं, आप छोटी सी जगह पर घर में ही आप किस तरह मुर्गियों का एक छोटा सा और बेहतर फास्ट मुर्गी फार्म बना सकते हैं। अगर आपको ऐसी मज़ीद वीडियो देखनी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।